نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدًا سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه سراجًا وقمرًا منيرًا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم بارك وسلم تسليمًا كثيرًا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وقال تعالى في كتابه العزيز في موضع آخر ولنبلونكم من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات فبشر الصابرين وقال تعالى في كتابه العزيز والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم معزز سامعین کرام مصلیان عظام اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کو آئیڈیل ہوم نہیں بنایا ہے ایک مثالی جگہ نہیں ہے جہاں رہ کر کوئی ایک پائیداری نظام کو مکمل ابدی نظام کو قائم کیا جا سکے لہٰذا یہ دنیا آئیڈیل ہوم نہیں بن سکتی مثالی گھر نہیں بن سکتی اگر یہ دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے تو پھر کیا ہے قرآن کریم نے اس کے بارے میں فرمایا وما هذه الحياة الدنيا الا متاع الغرور کہ دنیا کی زندگی صرف اور صرف کیا ہے دھوکے کا گھر ہے دوسری جگہ اس کو فرمایا کبیت العنکبوت مکڑی کا گھر جالا ہے یہ تیسری جگہ اس کو فرمایا کسراب بقیع یحسبه الظمآن جب آپ ریتیلی علاقے میں جائیں گے اور آپ کو پیاس لگے گی تو آپ اس ریت کو اگر دور سے دیکھیں گے تو آپ کو جھلکتا ہوا پانی نظر آئے گا جھلکتا ہوا پانی نظر آئے گا وہ تو قرآن نے دنیا کو اسی طرح مثال دیا ہے کہ جب آپ ریت پر سفر کر رہے ہوں اور آپ کو پانی نظر ہوتا گویا کہ وہ سراب ہے دھوکہ ہے پانی نہیں ہوتا وہ جب آپ قریب جائیں گے تو اسے ریت ہی پائیں گے لیکن دھوپ کی تپش کی وجہ سے وہ چمکتا ہے تو قرآن نے کہا کہ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے وما هذه الحياة الدنيا الا متاع تو آئیڈیل ہوم کیا ہے مثالی گھر کیا ہے تو قرآن نے اس کے بارے میں بتایا والآخرة خیر وابقى یہ ہے مثالی گھر یہ ہے آئیڈیل ہوم اللہ تبارک و تعالی نے اس زندگی کے بعد ایک خوبصورت زندگی بنائی ہے ایک ابدی زندگی بنائی ہے کیونکہ یہ دنیا ابدی نہیں ہے ازلی نہیں ہے لہٰذا یہ آئیڈیل ہوم نہیں ہو سکتی اور آئیڈیل ہوم اللہ تبارک و تعالی نے کہا والآخرة خیر وابقى تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کو کیوں بنایا ایک آیت قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا ایک ایسا گھر جو آئیڈیل ہوم نہیں ہے تمہیں وہاں بھیج کر تمہیں آزمایا جائے گا دو لفظ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا ایک ابتلا ہے اور ایک کامیابی ہے تمہیں اس گھر میں اس لیے بھیجا گیا ہے تاکہ تم آزما دیے جاؤ اور آزمائش کے مقابلے میں ہمیشہ صبر آپ پائیں گے جہاں آزمائش ہوتی ہے وہاں صبر ہوتا ہے صبر کسے کہتے ہیں کسی بھی تکلیف پر خاموش رہنا صبر ہے کسی بھی پریشانی پر خاموش رہنا صبر ہے کسی بھی سماوی آفت پر خاموش رہنا صبر کرنا صبر ہے گویا کہ عربی زبان کے اندر صبر کہتے ہیں الامتناع عما حرمه اللہ تعالی صبر اسے بھی کہتے ہیں گویا اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کسی چیز کا کہ حکم سے کسی چیز کے کرنے سے منع کیا اور آپ اس سے رک گئے گویا وہ بھی صبر ہے جو آپ کو اللہ تبارک و تعالی ما اوجبہ من الفرائض
जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको फ़र्ज वाजिब किया है आप उस पर भी अमल कर रहे हैं, वो भी सब्र, क्योंकि वो नफ्स को तोड़ कर जाना पड़ता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि इंसान की ज़िंदगी में जो इंसान के तमाम जिस्म में सर का मकाम होता है, हेड का, इसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी में सब्र का मकाम होता है। तो ये दुनिया जो है एक आइडियल होम नहीं है, यहाँ पर ये मोटर वेक की तरह नहीं चलता है, यहाँ पर नशेब व फराज, उरूज व जवाल, तरक्की तनज़ुल, परेशानी खुशी सब एक बाद दिगरे आती रहती है। तो सवाल ये पैदा होता है कि ये परेशानियाँ क्यों आती हैं, ये आजमाइशें क्यों आती हैं। तो अब उस कुरान की आयत की तरफ चलना पड़ेगा, क्योंकि दुनिया अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया है, तो उसके निज़ाम के मुताबिक चलेगा, हमारे निज़ाम के मुताबिक, हमारे अफकार के मुताबिक, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं चल सकता। अब उसका निज़ाम क्या है? उन्होंने फरमाया कि अहसिबन नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोगों ने ये सोच लिया है कि वो पैदा कर दिए जाएंगे और ईमान लाएंगे और कहेंगे आमन्ना, हम ईमान लाए, और उन्हें आजमाया नहीं जाएगा? ऐसा नहीं हो सकता। सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरुन नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये आजमाइश इब्तला का दौर चलता रहा, और कुरान ने इसकी गवाही दी है। अफहसिबन्नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून वलकद फतन्नल लदीना मिन क़ब्लिहिम। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी उम्मती को बता दीजिए कि ये जो इम्तिना है, ये जो इब्तला है, ये जो आजमाइश है, ये आपकी उम्मती के लिए सिर्फ नहीं है। वलकद फतन्नल लदीना मिन क़ब्लिहिम, अल्लाह तबारक व तआला ने आदम को भी आजमाया है, नूह को भी आजमाया है, लूत को भी आजमाया है, इब्राहिम को भी आजमाया है, इस्माइल को भी आजमाया है, गोया तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने आजमाया है। और ये अल्लाह की सुन्नत है, अल्लाह का तरीक़ा है। दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम, ये है लियब्लुवकुम, तुम्हें पैदा ही इसलिए किया गया है, तुम्हारी ज़िंदगी और मौत का मकसद ही है कि तुम्हें आजमा लिया जाए, खरे खोटे को परख लिया जाए, हक और बातिल को परख लिया जाए, जायज़ और नाजायज़ को परख लिया जाए, फ़राइज़ और हलाल को, हराम को परख लिया जाए। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। तो अल्लाह तबारक व तआला की ये सुन्नत है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम को, अम्बिया को आजमाया है, नबियों की आजमाया है, रसूलों की आजमाइश हुई है। आदम को शजर ममनुआ यानी कि एक दरख्त से खाने से मना कर दिया, आपने खा लिया, एक आजमाइश में मुब्तला हो गए, आपको दुनिया में भेज दिया गया। हज़रत यूसुफ़ को जुलेखा देकर आजमाया गया, और इसी तरीके से हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इस्माइल के ज़बह के हुक्म से आजमाया गया कि चलो अपने बेटे को ज़बह करो। फिर जब उनकी आजमाइश कामयाबी हो गई तो कुरान ने कहा है क़द सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन, कि तुमने सच कर दिखाया और हम सच करने वालों को यूँ ही कामयाब करते हैं। तो गोया कि ये आजमाइश कोई पहली बार नहीं है, अगर आपकी ज़िंदगी में आजमाइश है, मसायब है, मसाइल है, तो ये अल्लाह की सुन्नत है। आप ये बात नोट कर लें कि ये वाक़िया तकरीबन सन 5 हिजरी का है, जो आयत मैंने अभी पढ़ी, अहसिबन्नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, सूरह अनकबूत की पहली आयत है, सन 5 हिजरी की बात है। ये इब्तदाई दौर में जब नबूवत का अल्लाह तबारक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, तो इब्तदाई 3 सालों में कोई अलाम महसूस नहीं किया, कोई ख़तरा महसूस नहीं किया, और कुफ्फारे मुशरिकीन यानी मक्का के कुफ्फारे मुशरिकीन ने ये सोचा कि हम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उनके मानने वालों को हम डरा धमका कर इनको हम उनके घर पहुंचा देंगे, लिहाजा ये इस्लाम की तबलीग नहीं कर सकते। तो 3 साल तक उन्होंने कोई परेशान ज़्यादा नहीं किया, सिर्फ डराया धमकाया। 3 साल के बाद यानी सन 5 हिजरी में, यानी नबूवत के पाँचवें साल कुफार मुशरिकीन ने जब देखा कि बड़े बड़े लोग ईमान लेके आ रहे हैं, मुसाब बिन उमैर, ऊँचे ख़ानदान के लोग ईमान लेके आ रहे हैं, उस्मान बिन अफ़ान जिसे उस्मान गनी का लक़ब दिया गया वो ईमान लेके आ रहे हैं, साद बिन अबी वक़ास ये ईमान लेकर आ रहे हैं, तब इनकी हालत ख़राब होने लगी। कहा कि ये तो सरदार मक्का हमारे हाथ से निकले जा रहे हैं,
गुलाम तो छोड़ो, गुलाम तो इनको हो ही चुके हैं, सरदार मक्का हमारे यहाँ से निकल गए। तब इन्होंने सोचा कि अब इन्हें हम नहीं छोड़ना है। अब इन्होंने मुसलमानों को मारना पीटना शुरू कर दिया। और गुलामों के साथ इनका ये मामला होता था, गुलामों के साथ इनका मामला होता था, ये इनको अपनी मिल्कियत समझते थे। मिल्कियत की मैं आपको मिसाल दे दूँ, जिस तरीके से आपके पास कोई जानवर होता है, बकरी है, आपने उसको पाला, पोसा, खिलाया, पिलाया और बाद में जाकर ज़बह करके उसको खा लिया। कोई आपसे पूछेगा कि आपने उस बकरी को क्यों ज़बह किया? कोई नहीं पूछेगा। लिहाजा इब्तदाई इस्लाम के अंदर गुलामों का ये हाल हुआ करता था, जैसे हज़रत बिलाल हबशी, आपने सुना होगा बड़ा वाक़िया बिलाल हबशी का। इनका जो आका था उमैया बिन खलफ था, उन्होंने इनके साथ भी यही रवैया किया। गुलामों को मारना पीटना कोई बड़ी बात नहीं थी, बल्कि उनको ज़िंदा जला देना, मार देना कोई बड़ी बात नहीं थी। तो सबसे ज़्यादा अफसोस इनको गुलामों का नहीं था, मक्का के बड़े बड़े सरदार, ऊँचे ख़ानदान के, मसअब बिन उमैर, साद बिन अबी वक्कास, उस्मान गनी, जब ये लोग ईमान लाना शुरू हो गए तब इनके सरदारों की हालत ख़राब होने लगी। तब इन्होंने सोचा कि मैं इन्हें मार मार कर यहाँ से निकाल दूंगा। चुनांचे एक और सहाबी हैं, खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह तबारक व तआला, आपने सुना होगा। खब्बाब बिन अरत के लिए इन्होंने क्या इंतज़ाम किया? आग के अंगारे जलाए उन पर, उनको कहा अपने कपड़े उतारो, और लिटा दिया गया। जब लिटा दिया गया तो उनके पीठ से जो चर्बी निकल रही थी उसकी वजह से वो अंगारे बुझ गए। आप अंदाज़ा लगाएं कितनी तकलीफ होती थी। उस वक्त भी उनका एक ही मुतालबा था, एक ही मुतालबा था, तुम कह दो मोहम्मद रसूलल्लाह तुम्हारे रसूल नहीं है और अल्लाह एक नहीं, ये हुबुल तुम्हारा खुदा है, ये लात तुम्हारा खुदा है, ये मनात तुम्हारा खुदा है, ये उज्जा तुम्हारा खुदा है, कहो। उन्होंने कहा अहद अहद अहद, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है और मोहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अल्लाह के रसूल है। जब इतनी तकलीफ़ के बाद खुद हब्बाब खब्बाब बिन अरत रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी हदीस के अंदर रिवायत फरमाते कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और मैं उनको देख रहा हूँ कि खाने काबा के साए में वो अपने हाथ का तकिया बनाकर लेटे हुए हैं, और मैंने उनसे कहा या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमारी दुआ नहीं करते? हमारे पर इतनी आजमाइशें क्यों हैं? हमारे पर इतनी आजमाइशें क्यों, हमें क्यों इतना आजमाया जा रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त नाराज़ हो गए, कहा तुमने तो बड़ी जल्दी मचा दी, बहुत जल्दी मचा रहे हो तुम। तुमसे पहले एक ऐसी कौम गुजरी है जिन्हें आधा ज़मीन में गाड़ दिया जाता था और ऊपर से चीर दिया जाता था, अभी तुम्हारे पर तो आजमाइश का सिलसिला शुरू हुआ है। अहसिब अन्नास अन यतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, ये दरअसल सरज़निश का अंदाज़ है, जैसे आप डांटते हैं किसी को, क्या तुम ऐसा कर सकते हो? अल्लाह तबारक व तआला ने यही कुरान के अंदर इरशाद फरमाया, अहसिब अन्नास, नास कहा ईमान वाले नहीं कहा, अन्नास कोई भी हो, मुस्लिम गैर मुस्लिम, आजमाया ज़रूर जाएगा, परेशानियाँ ज़रूर आएंगी। अहसिब अन्नास अन यतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। तब जाकर हज़रत खब्बाब बिन रज़ी अल्लाह तबारक व तआला को समझ में आया कि दरअसल ये आजमाइश है, जो सैयदना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत यहया जिनको चीर दिया गया, एक दरख्त के अंदर वो छिप गए और उन्हें चीर दिया गया। तो आजमाइश का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर दौरे हाजिर तक मौजूद है। आजमाइश के मुकाबले में आती है सब्र, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल को सिखाया, वस्बिर अला मा यकूलून वहजुरहुम हजरन जमीला। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो मक्का के लोग आपको परेशान कर रहे हैं या आपको चिढ़ा रहे हैं या आपका इस्तेज़ा कर रहे हैं, मजाक उड़ा, फसबिर अला मा यकूलून, जो कहते हैं चुप रहो, वहजुरहुम हजरन जमीला, खामोशी से छोड़ दो। सब्र की चार किस्में होती हैं, आज याद कर लीजिए, सब्र की चार किस्में होती हैं। सबसे पहले है सब्र अला ताअत, सब्र अला ताअत, सब्र अला ताअत कहते हैं इताअत, फरमाबरदारी पर सब्र करना। अभी ये क्या होता है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, अभी ठंडी का ज़माना है, बड़ी परेशानी है, ठंडे पानी से वुज़ू करना है, आपको फजर के लिए आना है, ये सब्र अला ताअत है, क्योंकि बिस्तर से उठना ही सबसे मुश्किल काम होता है, मस्जिद में आना ही मुश्किल काम होता है, ठंडी हवाओं का सामना करना ही मुश्किल होता है, ठंडे पानी का, गर्म पानी का इंतज़ाम नहीं होता तो ठंडी पानी का सामना करना ही मुश्किल होता है। लिहाजा ये आप सब्र कर अपने नफ्स को मार कर बिस्तर से उठ रहे हैं और आप इताअत कर रहे हैं। दूसरा, एक दूसरी इसकी मिसाल समझ लें, आपको दूर मस्जिद जाना है नमाज़ पढ़ने के लिए, गर्मी का ज़माना है, आप गर्मी की झुलसती हवाओं से लड़ते हैं, तपिश से लड़ते हैं, धूप में नमाज़ पढ़ते हैं, ये सब्र अला ताअत। सब्र अला ताअत की दूसरी मिसाल, दूसरी किस्म ये है दावत, दावत इस्लाम, दावत हक, यानी अगर आप किसी को दीन की बात कहेंगे,
किसी गैर मुस्लिम को दीन की दावत देंगे तो हो सकता है आपका मजाक बनाए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इब्तदाई इस्लाम में नबूवत के ऐलान के बाद 3 साल तक अल्लाह के रसूल को टॉर्चर किया गया है, वर्बल टॉर्चर किया गया, वो जिसको कहते हैं वर्बल प्रोसिक्यूशन, ज़बानी तरीके से तंग किया गया, उसके बाद फिजिकली परेशानी किया गया। तो क्या है, अल्लाह के रसूल को कहा जाता था शायर है, पागल है, मजनून है, ऐसे ताना देते थे। वमा हुआ बेकौल शायर, कुरान ने तद्दीद की, वमा हुआ बेकौल काहिन, काहिन भी नहीं है, शायर भी नहीं है, इन्नहु लकौल रसूल करीम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रसूल जो जनाब मोहम्मद रसूल सल्लम, ऐलान नबूवत से कबल इनको अस्सादिक वल अमीन का लकब दिया गया, खुद मक्के वाले ने, कुफ्फार मुशरिकीन ने आपको अस्सादिक वल अमीन का लकब दिया, लेकिन जब नबूवत का ऐलान किया तो उसी कुफ्फार मुशरिकीन ने आपका मजाक बनाया। आपने सब्र किया, आपने सब्र किया, कुफ्फार मुशरिकीन ने सिर्फ अल्लाह के रसूल का मजाक नहीं बनाया, कुरान का ही मजाक बनाया। वो कहते थे ये कुरान है, कुछ पारे तुम रख लो, कुछ पारे तुम रख लो, कुछ पारे तुम रख लो। आप देख रहे हैं, आपको तकलीफ हो रही है, आप सुन रहे हैं, फरिश्तों का मजाक बनाया जाता था, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जहन्नम के 19 फरिश्ते हैं और कुरान ने उसको बताया अलैहा 19, अलैहा 19। जब जहन्नम के 19 फरिश्तों का जिक्र किया गया तब भी मजाक बनाया कि एक पहलवान कहता है कि 10 को तो मैं देख लूँगा, तुम 9 का इंतज़ाम कर लो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तमाम चीज़ें सुन रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं दावत हक में, यानी दावत इस्लाम के लिए, और आप अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हम जानते हैं कि आपका दिल तंग हो रहा है, अन्ना का युजीक सदरक बीमा यकुलून, जो ये लोग आपको कह रहे हैं, जो चिढ़ा रहे हैं, हम जानते हैं आपको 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 तकलीफ हो रही है, फसबिर अला मा यकुलून, तो खामोश रहिए, सब्र कीजिए। और कुरान ने फरमाया और आपकी दिलजोई की इतनी तकलीफ़ हुई अल्लाह के रसूल को कि कुरान के अंदर आयत उतारनी पड़ी और अल्लाह के रसूल की दिलजोई करनी पड़ी। फरमाया नून वल क़लम वमा यस्तुरून वमा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, खुदा की कसम आपके रब की कसम आप पागल नहीं हैं, मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून, ये लोग जो कहते हैं यही पागल हैं। फिर फरमाया इनका रब इनसे मजाक करता है, कुफ्फारे मुशरिकीन ने कहा इसको छोड़ दिया है, वद्दअहु वमा कला वकला, कुरान ने फिर फरमाया मा वद्दअहु रब्बुका वमा कला, खुदा की कसम आपके रब ने आपको नहीं छोड़ा, जहाँ जहाँ कुफ्फारे मुशरिकीन ने आपको तकलीफ पहुँचाया, चाहे वर्बल हो चाहे फिजिकल हो, कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने आप सबसे की दिलजोई की है, क्योंकि आपका दिल तंग हो जाया करता था। तो हमें ये सब्र अलल इताअत से ये पता चला कि नमाज के अंदर आना या कोई भी नेक काम करने के अंदर आपको परेशानी हो सकती है, दावत हक के अंदर तबलीगी जमात मुख्तलिफ मकामात पर जाती है, उन्हें लोग परेशान करते हैं, अलग अलग मकामात पर उन्हें परेशान, कहीं मसाजिद से निकाल दिया जाता है, वो सब्र करते हैं, क्योंकि पता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने खुद अल्लाह तबारक व तआला के रसूल को यही तलकीन दी थी, वस्बिर लिहुक्म रब्बिका वला तकुन कसाहिबिल हूत वला तकुन कसाहिब, अल्लाह के रसूल से फरमाया गया सुनिए मक्का मत छोड़िएगा, परेशान करने दीजिए, और साहिब हूद की तरह यानी मछली वाले की तरह नहीं हो जाएगा, मछली वाले से मुराद हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, वो अपनी कौम से परेशान होकर छोड़कर भाग गए थे, चले गए थे, और अल्लाह के रसूल को फरमाया गया कि जब तक आपको मैं हुक्म न दूँ आप मक्का नहीं छोड़ेंगे। चुनांचे जब गार में हजरत अबू बकर थे आपके साथ, हजरत अली थे, बार बार पूछते थे हुक्म आया निकलने का, जब हुक्म आया तब आप छोड़ कर गए, चूँकि नबी के लिए गुंजाइश नहीं होती है कि प्लेस ऑफ अपॉइंटमेंट को कभी छोड़ दें, और आपने सब्र किया। ये सब्र की पहली किस्म थी जिसे कहते हैं सब्र अल तौअत। सब्र की दूसरी किस्म है सब्र अल मासिया, गुनाहों पर सब्र करना। मैं इसकी मिसाल देकर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, दो मिसाल दूंगा। सब्र अल मासियत की मिसाल ये है कि आप के पास पैसा है, आपके पास हुस्न व जमाल है, कोई खूबसूरत लड़की आपको गुनाह की तरफ दावत देती है और आप कहें इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ तुम्हारे इस मामले में, गोया कि आपने अपने नफ्स को रोका है किसी गुनाह में पड़ने के लिए। इसे कहते हैं सब्र अल मासिया, सब्र का मतलब होता है किसी चीज़ से रुक जाना, सब्र का मतलब होता है किसी चीज़ से रुक जाना, ये सब्र की दूसरी किस्म है। जब भी आप गुनाह का ख्याल आए आपने अल्लाह को देख कर गुनाह छोड़ दिया। सब्र की तीसरी किस्मत है सब्र अल बला, यानी मुसीबत पर
सब्र करना, जिसके बारे में कुरान करीम ने यूँ गोया के फरमाई है कि वलनब्लुवन्नकुम मिनल खौफी वल जुई वनक्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसी वस्समरात फबशिरिस साबिरीन। हम आजमाएंगे, हम तुम्हें आजमाएंगे खौफ से। ग़ज़वे बदर में मुसलमानों पर खौफ था लेकिन अल्लाह ने मदद की। ग़ज़वे अहद में मुसलमानों पर खौफ था लेकिन अल्लाह ने मदद की। वलनब्लुवन्नकुम मिनल खौफी वल जुई फ़क़्र फ़ाक़ा से आजमाएंगे, वल अनफुस तुम्हारी जान लेकर, कभी तुम्हारे वालिद को ले जाएंगे, कभी तुम्हारे भाई को ले जाएंगे, कभी तुम्हारी माँ को लेकर जाएंगे, और तुम्हारी जानों के अंदर कमी करके तुम्हें आजमाया जाएगा। तो ऐलान किया फबशिरिस साबिरीन, सब्र कर सकते हो तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए बड़े दर्जात है आखिरत के अंदर। इसे कहते हैं सब्र अलल बला। ये चीज़ हमारी ज़िंदगी के अंदर सबसे ज़्यादा है, परेशानियाँ हैं, मुसीबत है। एक हदीस के मुताबिक जरा मोहम्मद रसूल सल्लम ने फरमाया कि इंसान पर जो मुसीबत आती है उसकी दो वजह होती है। एक तो वो जो अल्लाह तबारक व तआला उसे आजमा कर उसे सब्र का इम्तहान लेता है और उसके बदले बेहतरीन इंतज़ाम करता है आखिरत के अंदर, एक वजह ये है। दूसरा उसके गुनाहों का कफ़ारा भी हो सकता है। मसलन आपने हमने कोई गुनाह किया उसके बदले हमें कोई बीमारी लाहिक कर दी गई, लेकिन हर गुनाह को देखकर आप ये नहीं कह सकते कि आपके हर बीमारी को देखकर, हर परेशानी को देखकर आप किसी पर ये इतलाक नहीं कर सकते कि आपको तुम्हारे उस गुनाह का बदला तुम्हें ये मिला है। आप कह भी नहीं सकते क्योंकि अल्लाह बेहतर जानता है किसके बदले क्या दिया जा रहा है। इसे कहते हैं सब्र अलल बला। चौथा है सब्र अलल दुनिया, ये सबसे इंपॉर्टेंट है सब्र अलल दुनिया। अल्लाह तबारक व तआला ने किसी के शुक्र का इम्तहान लिया है और किसी के सब्र का इम्तहान लिया है। किसी को देकर आजमाया है, किसी को छीन कर आजमाया है, किसी को ना देकर आजमाया है। अगर अल्लाह तबारक व तआला सबको यकसा कर देता, सबको अमीर कर देता तो ये दुनिया का निज़ाम कैसे चलता है? अगर सबको गरीब कर देता तब भी ये दुनिया के निज़ाम के अंदर असरात मुरतब होते। तो ये सब्र की चार किस्में हैं। यहाँ सबसे ज़्यादा इंसान फंसता है। किसी के पास कोई माल है तो आप उसको देख कर हसद करेंगे, किसी के पास है तो वो और ज़्यादा कमाने की कोशिश करता है, शुक्रिया अदा नहीं करता। कुरान ने चैलेंज किया लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। हमारे यहाँ मशाकिल पर सब्र नहीं किया जाता और इनाम पर अल्लाह का शुक्र नहीं किया जाता। ये मसला है सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ। किसी के पास कोई चीज़ है तो हम उसे देख कर हसद करते हैं, जबकि हम ये नहीं सोचते कि अल्लाह, ये अल्लाह की तकसीम है, ये हमारी आपकी तकसीम नहीं है। अल्लाह ने अगर किसी को अमीर बनाया है तो अल्लाह मिन जानिबिल्लाह है, उसके माल का इम्तहान है, उसकी ज़ात का उसके अंदर इम्तहान है, उसके शुक्र का इम्तहान है। अगर आपको नहीं मिला है तो आपके सब्र का इम्तहान तो बहरहाल दोनों का है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमल। ये पैरामीटर अल्लाह ने तैयार किया कि तुम में से अमल के अतबार से अच्छा कौन है, सब्र में अच्छा कौन है, कामयाब कौन है। बाकी दुनिया कुछ है नहीं, मैंने आपसे पहले बता दिया कि दुनिया आइडियल होम नहीं, वमा हाज़िहिल हयातु दुनिया इल्ला मता। तो दुनिया में किसी को कामयाब होते देखें आप उसे खुश हो जाएं कि दरअसल अल्लाह तबारक व तआला का ये फ़ैसला है। किसी को परेशानी में देखें आप कहें अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र है आपने मुझे इस परेशानी के अंदर मुब्तला नहीं किया है। अल्लाह के तमाम फ़ैसले से खुश होना, परेशानियों पर सब्र करना, मसाइब पर सब्र करना, बलाओं पर सब्र करना, ये अंबिया की सुन्नत है। क्या फरमाया कुरान के अंदर? वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला लजीना आमनु व अमिलु सालिहात व तवासव बिल हक व तवासव बिस सब्र। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के अंदर सबसे आखिरी कसम यही उठाई है, ज़माने की कसम। वल असर ज़माने की कसम है, चूँकि ज़माने के अतबार से इंसान चलता है। दो चीज़ें यहाँ पर, असर से मुराद खुद अल्लाह तबारक व तआला कि ज़माने को निज़ाम को चलाने वाला मैं हूँ, लिहाजा मैं इससे मुराद है। दूसरा असर से मुराद इसके अंदर ये है कि आप देखेंगे मक्का के अंदर असर से मगरिब तक का, और आजकल हमारी ज़िंदगी के अंदर भी क्या होता है, असर से मगरिब के अंदर बहुत कम होता है और तिजारत का वक्त ज़्यादा मशगूल होता है। लिहाजा दुनिया को एक असर के वक्त से तरजीह दी गई है कि जल्द वक्त कम है, जल्दी अपने आप को संभाल लो, वक्त कम है, जल्दी तैयारी करके हमारे पास चले आओ। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, तमाम इंसान खसारे में है, तमाम इंसान खसारे में है। इल्लल लदीना आमनू, पहली कैटेगरी निकाल दी, वो लोग जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहात और नेक अमल किए, व तवासव बिल हक और हक पर कायम रहे, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आखिर बयान की, व तवासव बिस सब्र और सब्र पर कायम रहे। यही दरअसल इंसान की ज़िंदगी कामयाबी की कुंजी है, सब्र। अंबिया से लेकर आखिरी इंसान तक उसको करना पड़ेगा। अगर आप सब्र नहीं करते, बेचैन हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, लालच में खुद अपनी ज़िंदगी ख़राब कर लेते हैं, तब भी आखिरत के अंदर कुछ नहीं मिलने वाला है। कामयाबी दरअसल लहुम दर्जात में इंद रब्बिहिम यरज़ुकून, वो कामयाबी आपको सब्र पे नहीं मिलेगी, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का